नमस्कार, मैं अनंत। स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल यूनिक ब्रेन रिच में। इस बदलते मौसम में कॉमन बीमारियां हैं सर्दी और खांसी, जो कि इन्वायरमेंट में बदलाव के कारण अक्सर लोगों को प्रभावित करती हैं। तो आइए जानते हैं सर्दी और खांसी से रिलेटेड प्रमुख कारण और सावधानियों के बारे में। हमारे YouTube चैनल यूनिक ब्रेन रिच को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए, ताकि ऐसे ही आसान शब्दों में आपको अन्य जानकारियों के वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो सके। वैसे तो इन सर्दियों में बहुत सी बीमारियां हैं जो हमें प्रभावित करती हैं, लेकिन उन बीमारियों में से सर्दी और खांसी प्रमुख होती हैं, जो कि थोड़ी सी भी लापरवाही के चलते परेशान कर सकती हैं। इसके साथ गले का बंद हो जाना और बुखार के साथ साथ सांस लेने में भी दिक्कत हो जाती है, जो कि काफी कष्टदायक होती है। सर्दी और खांसी एक प्रकार से संक्रामक बीमारी होती है, जो वयस्कों के साथ साथ बच्चों में भी तेजी से फैलती है। ये अक्सर वायरस के कारण होती है, बदलते मौसम के कारण, दिनचर्या में बदलाव के कारण और ठंडी गर्मी के उतार चढ़ाव से भी ये समस्या हो जाती है। ये समस्या ज़्यादातर 3 से 4 दिन में ठीक हो जाती है, लेकिन कभी कभी इसके ठीक होने में 1 हफ्ते से 10 दिन का समय लग जाता है। आइए जानते हैं इसके लक्षणों के बारे में। वैसे तो सर्दी और खांसी हर मौसम में होने वाली आम समस्या होती है। इसमें प्रायः गले में दर्द, नाक का बहना, गले, नाक व छाती में बलगम जमना, सूखी खांसी होना, ठंड लगना, थकान होना, छींक आना, सिर में दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द होना, चिड़चिड़ापन होना, जोड़ों में दर्द होना, जी मचलाना, बुखार होना, दस्त लगना, सांस लेने में कठिनाई होना, किसी भी चीज़ को निगलने में समस्या होना, घरघराहट की समस्या होना, लगातार खांसी आना, कंपन होना और उलझन होने की समस्या होती है। इन सभी के होने का कारण कई प्रकार के वायरस हो सकते हैं। वैसे तो ये 2 से 3 दिन में प्राथमिक उपचार से सही हो जाते हैं, लेकिन यदि समस्या कई दिनों तक बनी रहे तो उचित इलाज बहुत आवश्यक होती है। सर्दी और खांसी के कुछ जोखिम कारक भी होते हैं। आइए जानते हैं उन जोखिम भरे कारक के बारे में। अस्थमा, COPD, ब्रोंकियाइटिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस, हार्ट डिजीज, डायबिटीज, सिकल सेल एनीमिया, HIV, लीवर डिसऑर्डर इत्यादि। आइए इसके रोकथाम के बारे में जानते हैं। अपने हाथों को हमेशा स्वच्छ रखना चाहिए। अपने आँख, नाक, मुंह को छूने के बाद हाथ साबुन से अवश्य धुलें। जिन लोगों में सर्दी और खांसी हो वो स्वस्थ व्यक्तियों और बच्चों से दूरी बनाकर रहें। प्रायः इस समस्या में घर पर ही रहें। बीमार बच्चों को स्कूल ना जाने दें और दूसरे स्वस्थ बच्चों के साथ ना खेलने दें। छींकते और खांसते समय रुमाल अथवा टिश्यू पेपर का प्रयोग करें। हमेशा गर्म पानी पिएं। शरीर को पूरा आराम दें। गर्म पानी से गलाला करें। भाप लेना अत्यंत लाभकारी होता है। ठंडी चीज़ों और हवाओं से बचें। नेज़ल ड्रॉप, विक्स, बाम का उपयोग करें। यदि आप इन उपायों से ठीक नहीं हो रहे हों तो डॉक्टर से अवश्य परामर्श लेना चाहिए। सावधानियों के साथ इस एलर्जी और इन्फेक्शन वाली समस्या से निजात पाया जा सकता है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। उचित व्यवस्था क्रम को अपनाकर हम स्वस्थ रह सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। योर हेल्थ आवर मिशन। थैंक यू।